अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग अनदर वीडियो। तो जैसा कि आपने लास्ट व्लॉग में देखा होगा, हम मार्केक्स के कंप्रेशन टेस्ट हमने किया था और हमसे फिटिंग करते हुए गाड़ी मिसिंग पे आ गई थी, हमसे क्लियर नहीं की गई थी। तो अब आज कल की परसों करवाया था काम और आज अब लेके जा रहे हैं इसकी मिसिंग क्लियर कराने। कल हम इसके कामों में फंसे हुए थे और उसके कामों में फंसे हुए थे। चलते हैं जी, इसको स्टार्ट करते हैं और स्टार्ट करके तो आपको इसकी मिसिंग भी चेक कराते हैं कितनी गंदी मिसिंग कर रही है ये। धूप में खड़ी हुई है, अभी तो गर्म भी बहुत होनी है। ये आपको आवाज़ आ रही है, ये आ ही रही होगी, पक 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 पक। इसी ऑन करें और शीशा खोल दें, गर्मी बहुत है। कल के आ गई कल ज़रा पहले गर्मी थोड़ी सी निकले। हाँ, आज गुड ना, साजो सामान तो पकड़ लें, इसके बगैर दिन नहीं गुजरता हमारा। ये आपको आवाज़ आ रही करती, ये हवा ले रही है और जब तक ये हवा ले रही है सेट नहीं होगी। चलें गाइस, चलते हैं, पहले ब्लूटूथ कनेक्ट कर लें ज़रा। ये हमारा एक फेवरेट टर्न है, इधर हमसे जो है ना वो कंट्रोल नहीं होता अपना, पता नहीं क्या चक्कर है। तो ये गाड़ी ना ऐसे कर जाती है, ये ऐसे कर जाती है। इधर गाड़ी पता नहीं क्यों ऐसे कर जाती है, कोई मसला है इसमें। कंप्रेशन डाउन है अभी इंजन का, फिर भी माशाल्लाह। तो गाड़ी क्या कर रही है, ये हिल रही है। ये गाड़ी पूरी ये क्लियर कर खुल चुका है जी। अब ये चेक कर रहे हैं भाई, इन्होंने कोई पाइप ढूंढा है ये जो उतरा हुआ है, पता नहीं अब ये ही है, क्योंकि हमें तो याद नहीं, हमने खोला तो था, कौन सा लगाना था कौन सा नहीं, ये नहीं पता हमें। भाई जी, मैंने खुद सारा इनटेक मैनिफोल्ड कल परसों खोला था, उसके बाद से यही कर रही है। अस्सलाम वालेकुम खान जी। उते तो देखो, उते देखो, हेलो। आ गया मैकेनिक। मोबाइल की लाइट यार, इसको तेरे पास मोबाइल नहीं है? ये ले ऑन करते यार। वो एक्चुअली ना मैंने इसका किया कंप्रेशन टेस्ट, तो मैंने खुद खोला, तो मैंने फिट भी किया, मिसिंग आ गई, हवा लेने लग गई है। क्यों ऐसे पंगे करते हो जब पंगे सही नहीं जाते? भाई वो ज़रूरी थे, वो ज़रूरी था, एक साइड का हेड का काम होना है, लेकिन अभी भी टेल मार के बड़े मज़े की मार रही है। मिसिंग कर रही है, वो हवा ले रही है। और आज हमें जो है ये खान जी ये एक चीज़ स्पॉन्सर कर रहे हैं, हमें खबर है ये आप वॉश स्पॉन्सर कर रहे हैं मार्केट को। वॉश थोड़ा वॉश स्पॉन्सर कर रहे हैं। वॉश तो यार गंदी हुई है बुग्गा, ये देखो, ये होते हैं दोस्त। ध्यान से देखो, ए देखो, और देख लो, ए देखो, ए देखो, एक वॉश नहीं इन लोगों से किया जा रहा है हमारी गाड़ी को। यार मैं पैसे देता हूँ, देखिए ड्रम में पैसे नहीं कितना हरामी बंदा, मैं नहीं देखा जिंदगी। ये कर दो यार। नहीं है जगह, तेरे सामने ये पेंट भी लगना है गाड़ियों को। हाँ वो एक मसला है, गाड़ियाँ काफ़ी खड़ी हुई हैं इधर। कोई नहीं, अपनी वर्कशॉप होगी तब भी देखेंगे, तब हम खुद ही कर लिया करेंगे, मसला नहीं है। ये बाजार में बोला है, पता है मुझे, गाड़ी क्लियर करके दो मार्केट्स मेरी। चलो तुम मैकेनिक ने फॉर अस्सलाम वालेकुम, बिग मैकेनिक फॉर यू। यार वाइब चेक करो, मैकेनिक ने जी फ़ौरन ही आके हमें कहा कि जी क्लियर हो गई है गाड़ी, चेक करें। करो जी स्टार्ट।
आप खुद अपने हाथों से करें। करो जी बिस्मिल्लाह। हो गई, गाड़ी क्लियर हो गई है। एक पाइप नहीं लगा हुआ था। अच्छा, अब ये चेक कर लें ज़रा। आपको नजर नहीं है, आपने खोला है लेकिन आपको नजर नहीं है। ये ठीक है इसकी वायरिंग। ये ठीक है। ये इसको बस। लो जी गाइस, गाड़ी हमें लग रहा था कि आज का दिन लगवाएगी, गाड़ी तो फ़ौरन ही क्लियर हो गई। अच्छे मैकेनिक हो तो ऐसे होता है, गुड मैकेनिक। यही फारग मैकेनिक होना तो पूरा पूरा दिन लग जाए। और लोग कहते हैं जी कि फिर इसको जी ट्यूनिंग कराओ, कोई कुछ। मैकेनिक समझदार हो तो ज़िंदगी आसान है, नहीं तो ज़िंदगी बेकार है। बंद कर दे यार गाड़ी, इतना सा काम है था यार, मैं भी उठ के आ गया हूँ। कोई नहीं, का काम हो गया। इधर से फ्री मिसिंग इसकी दूर हो गई है। अब हम इधर से चलते हैं, गाड़ी को वॉश करवाते हैं। वॉश करवा के तो फिर आपको इसका थोड़ा सा गेड़ा भी देते हैं और इसके जो काम होने वाले हैं वो भी आपको दिखाते हैं। और किस हालत में ली थी हमने वो भी एक्सप्लेन करते हैं। बहुत गंदी हालत थी। अभी इसका कंप्रेशर इंजन का बहुत डाउन है। अब आपको इसका थोड़ा सा एक चेक करवाते हैं। अभी भी कंप्रेशन डाउन होने के बावजूद 10,000 चीज़ें आगे आ गई हैं। कंप्रेशन डाउन होने के बावजूद गाड़ी बहुत अच्छा परफॉर्म हमारी कर रही है। अब अभी तो इसे सामान डलना है। ट्यून इसमें डला हुआ है वो वाला जिसमें कोल्ड एयर इनटेक लगना है इसमें, और गाड़ी की पाइपिंग होनी है, जबकि ना पाइपिंग हुई है ना इनटेक लगा हुआ है। तो अभी तो बड़ा इजी माहौल है। गाड़ी अभी लो पावर पे है, करते हैं इसको हाई पावर पे। जी बॉयज़, हमने जाना था अब गाड़ी वॉश करवाने अपनी, जैसा कि मैंने आपको बताया था। इतनी गर्मी है यार, हम अकेले। ये देखो ज़रा, देख रहा गाड़ी आएगी नहीं जी, मैं तो अभी निकलूँगा, मेरे से नहीं इंतज़ार होना। तो खैर, अकेले क्यों गर्मी में खुआर हूँ, अपने फ्रेंड को साथ खुआर करेंगे अपने। दिस इज़ वेरी मच गुड। फ्रेंड को साथ खुआर करते हैं गर्मी में। और फ्रेंड को मैंने आधे घंटे पहले कॉल की थी कि मैं नीचे हूँ, और ये अभी तक नहीं आया। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, कब का मैंने आपको कहा हुआ है मैं नीचे खड़ा हूँ? 3-4 सेकंड का। हद होती है यार, कोई बंदे में शर्म होती है। गाड़ी वॉश करानी है, मैं कहा अकेला क्यों खुआर हूँ मैं गर्मी में। यस, मैंने सुना है वो स्पॉन्सर कर रहे हैं आज। नहीं, ऐसे दोस्त रखने से अच्छा बंदा ना ही रखे। कर दे यार, इतना नहीं तो कर सकता। ऐसी कौन सी बात है यार, वॉश भी कौन सी बात है, करवाओ वॉश। ये सारा ब्लॉग का कमाल है, वरना इसने कभी नहीं कहा था। मैंने ये नहीं कहा पैसे देने, मैंने कहा कराओ वॉश। कुत्ता ही होता हूँ। एक जगह ये गाड़ी चेक करेगा। लेफ्ट हैंड चेक करो, बहुत खूबसूरत गाड़ी है। बड़े देर से इस गाड़ी पे ना मेरी नज़र है, लेकिन ये लेफ्ट हैंड ड्राइव, ये चाचू जो है ना ये बेचती नहीं है। बहुत प्यारी, उसका इंटीरियर किधर से अंदाज़ा लगाएं कि जेन्युइन अपनी चीज़ों के अंदर है गाड़ी। नहीं तैयार हुआ होगा, लेकिन और नहीं वो यार बहुत प्यारी चाचू ने रखी हुई है। चाचू से पूछ लो, चाचू देखो अंदर से निकले कैसे हैं बेटे। चाचू फुल पसीने में लथपथ निकले, लेकिन चाचू ने कहा एसी मैं नहीं लगाऊंगा गाड़ी में। गाड़ी के अंदर क्यों बैठे हुए हैं समझ नहीं आ रही, क्या चक्कर है, कुछ नज़र भी नहीं आ रहा। ब्रो बाहर चलें। ओए आ गया नजर। और कैसे थंबनेल। हाँ, गाड़ी में अंदर से भी सारी हवा लगवाई है मैंने, ज़्यादा ही उलझन दे रही थी मुझे। माशाल्लाह साफ़ हो गया ना, वाइब इसकी बहुत कमाल है, बहुत खूबसूरत लगती है। जबकि छोटे छोटे इसके पैचेस वगैरह लगने वाले हैं। यार
जी भाई, ये भाई के पास ना सिविक एक्स है, बड़ी मॉडिफाई हुई हुई है। तो भाई ये मार के एक्स को बात कर रहे थे, मैं कहा भाई भगा लें। जी भाई भगानी है। भाई आपको मैं एक बात बता दूं, ऊंचा बोलना आप आपने। लगाओ टर्बो के साथ। अच्छा, मेरी गाड़ी NA है और 1.8 है। तो बातें क्यों कर रहे हैं? हैं? बातें मैं आपको नहीं कर रहा। आप कह रहे हैं कि विदाउट ट्यून आप सुनाना चाह रहे हैं कि आप ट्यून कर लेंगे तो गाड़ी तेज हो जाएगी। नहीं होगी भाई, उस गाड़ी की नेचर ही नहीं है। नेचर क्या होता है? वो नेचर लेके क्या मतलब? क्या बात? ओ बोल लो, भगानी है फिर। नहीं नहीं भगानी, मेरी गाड़ी, आपकी गाड़ी तेज है, मेरी तुम आ जाओ स्पार्टर के बच्चे, तुम आ जाओ। भैंस की तुम। मेरी गाड़ी की वो नेचर ही नहीं। नेचर नहीं है, नेचर लेके काम है आएगी। मेरी तरह। काम है। बेसिकली हमने जब ये गाड़ी ली थी, ये काफ़ी अरसे से ना खड़ी हुई थी और उस बंदे ने केयर से नहीं रखी हुई थी, जिसकी वजह से थोड़ा सा इसके पेंट के अंदर कुछ फ्लॉज हैं। ठीक है, साथ ही साथ इसके रिम भाई इसने किए हुए थे काले, जो कि बहुत बुरे लग रहे थे। इसके बाद गाड़ी में कुछ भी सामान समून नहीं था, ना ये लाइट्स थी, ना ये स्पॉयलर थे, कुछ भी नहीं था। ठीक है, ये एक्चुअल में ये 250G थी, इसको सामान सारा लगा हुआ था 300G का। 300G प्रीमियम की लाइट्स थी, अगली लाइट, साइड मिरर, ईच एंड एवरीथिंग। उसके बाद गाड़ी का हमने ये सबसे पहले दिन हमने ये सारा सामान पूरा किया था, इसकी लाइट साफ़ की थी। जब वो लेके आया था तब तो बहुत बुरी हालत थी। अब की अगर बात की जाए, अगर हम अब की बात करें कि गाड़ी के क्या काम हमारी नज़र में जो होने वाले हैं, अब ये देखें छोटी छोटी चीज़ें, ये इधर से पेंट ख़राब। ठीक है, गाड़ी के ना पेंट के काफ़ी सारे फ्लॉज हैं, जो कि हमने अब इसका सोचा ये हुआ है कि पेशावर से इसका सारा बॉडी पार्ट्स हम टोटल जेन्युइन पेंट के मंगवाएं, ताकि ये वाला मसला ही हमारा ख़त्म हो। फ्रंट के ऊपर आ जाएं, ये इसकी किट हमने फ़ाइबर की लगाई थी। ठीक है, वो फ़ाइबर की माशाल्लाह क्वालिटी इतनी अच्छी है थी कि वो जगह जगह से वो टूटती जा रही है, हल्की सी भी कहीं लगे टूटती जा रही है। प्लस हमारी गाड़ी ड्रॉप भी अच्छी खासी है। अगर आप इधर से देखें गाड़ी को, तो ये अच्छी खासी ड्रॉप है गाड़ी। आफ्टर दैट जी, इसका ये एक मसला है डैशबोर्ड का, ये हर मार्केट्स का इशू है डैशबोर्ड के, इसके क्रैकिंग का, जो कि किसी ने पहले कोशिश कराया हुआ, लेकिन बहुत गंदा हुआ है कोशिश। और यही है यार। और ये गाड़ी इस टाइम के ऊपर, इसमें मैंने आप जैसे कि आपको बताया 250G थी सामान, इसमें बॉडी पार्ट्स डले हुए थे 300G के। इंजन हमने डाला है, इंजन डाला इसकी गाड़ी इस टाइम, ये गाड़ी वेल्डेड डिफ के ऊपर है, प्लस गाड़ी रिफ्लैश प्रो से ट्यून्ड है ये, एंड इट इज़ प्रिटी फास्ट। कभी कभी हम इसमें साफ़ शफाफ पानी भी डालते होते हैं। एंड स्टिकर्स पे आ जाएं तो SM के ऑलवेज़, ये एक राज है जो आपको बताएंगे हम कभी, और करना पड़ता है जब ऑर्डर हो। मैट आ गए, गाड़ी के मैट लाए थे भाई। ये अच्छा था। टायर्स पे पॉलिश लगवाते हैं, इसका हुड कवर फिट करते हैं और चलते हैं आगे की तरफ। स्पॉन्सर्ड व्हीकल। Wow! Wow! Looking very nice. Reflash Pro forever। हाँ, इतनी गर्मी के अंदर आइसक्रीम, कैसा महसूस कर रहे हैं आप आइसक्रीम? मुझे ज़रूरत ही नहीं आइसक्रीम। अभी आप ये क्यों कह रहे थे कि हजम नहीं होगी तुम्हें ये? वो इसलिए कि कोई दोस्ती के भी असूल होते हैं, तुम बगैर पुराने बंदे हैं, ठीक है, पुरानी सी गाड़ियों में कोई नहीं। सिविक एक्स की सेटिंग अभी करने जानी है मैंने, अब देखिए सेटिंग कैसी करूँगा मैं। देखो गुड फॉर यू। चलो गाइस, मैं पहले खा लूँ फिर कुछ और आपको इसकी गाड़ी दिखाते हैं। तो जी अब हम इधर आए हैं इसकी तरफ, इसकी गाड़ी के साउंड सिस्टम, जो कि इसने मेरी मार्केट्स का सुन से ये कह रहा है कि जी सेटिंग करके दो। ठीक है, मेरी गाड़ी का भी साउंड करके दो ऐसा। कोई नहीं बेटा, मैं म्यूट कर दूंगा, तू बोल दे जो बोलना है। तो अब ये करते हैं और आपको बताते हैं। फिर जा रहे हैं उस पे नहीं, इस पे। इसका हमने साउंड सिस्टम काफ़ी हद तक तो ओके कर दिया। तो पहले जिस भाई ने माशाल्लाह मिंटकुमरी से काम किया हुआ था, उन्होंने स्पीकरों की जगह पे सबवूफर की वायरिंग की हुई थी, तो वो ना कोई साउंड उसका बन रहा था ना कुछ और। अब ये गियर कैसे लगाना है इसका, चलो इसको हम रखते हैं इधर ऐसे, गियर पहले लगा लें। फक, अरे तो रिवर्स करनी थी,
मुझे कुछ नज़र नहीं आ रहा। ब्रो गाड़ी बच जाए तो सॉरी। सेम टर्न है गाइस, सुबह वाला जिधर हमने टेल मारी थी, लेकिन इस पे लगती नहीं है। चलो मांडा चेक करते हैं इसका। नॉट बैड। आए थे अपने बॉय के पास साउंड सिस्टम वाले, लेकिन जो ट्यूटर पड़े हुए थे ना, उसने साफ मना कर दिया। कहते उसकी क्वालिटी वगैरह नहीं, और जिस तरह का मुझे साउंड चाहिए होता है वो साउंड उन ट्यूटर्स ने कभी भी नहीं देना। तो अब हमने कल के दिन में उससे मंगवाए हैं हर्ट्स के ओरिजिनल इसके ट्यूटर्स, जो जिनकी आवाज़ कानों में ना पड़े, वोकल आए प्रॉपर, और प्रॉपर हमें उसकी एक साउंड क्वालिटी हो। ठीक है, तो अभी चलते हैं वापसी की तरफ। प्लान तो है कि आज रात ट्रैक नाइट हो, या तो इस व्लॉग में आ जाएगी, या एक ट्रैक नाइट का हम एक अलग व्लॉग करेंगे। कौन हॉर्न बजा रहा है एंड वाई? तो चलते हैं और चल के फिर देखते हैं कि क्या चीज़ें हैं, अब क्या रहता है, क्या होने वाला है, क्या नहीं होने वाला। चेक करो हमारे फ्रेंड की मर्सिडीज, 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 मर्सिडीज। हाय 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 हाय। आपको इसका भी एक गेड़ा कराएं। बॉय ने बहुत प्यारी की हुई है, डिसेंट। इसको 17 इंचेस के अंदर वर्किंग मोशन CR डीप डिश में लगा हुआ है। 8.5 JJ बैटरी के 0 ऑफसेट, और साथ एक ओरिजिनल स्पॉइलर, ये रूफ स्पॉइलर किटेड है, लेकिन ये वाली किट्स पर्सनली मुझे पसंद नहीं है। इसको पहले दूसरे किनार्स लगे हुए थे, बहुत प्यारे लगते थे। साइड स्कर्ट, बैटमैन कवर्स, आगे भी किट, मतलब एक डिसेंट वे के अंदर प्यारी की हुई है। जो लड़के जिसको देखो टाइप R बम्पर और वो चीज़ें लगाई होती हैं सब ने, लेकिन ये थोड़ी सी ज़रा डिफरेंट है। और वो तो फिर पता ही है ना। लेकिन ये एक ना बड़े मज़े की, इधर से आप दूर से देखें ना जब, तो वाइड लुक देती है और वो बड़ी प्यारी लगती है। आराम से नहीं चलेगी इस बंदे से गाड़ी। मेरी गाड़ी तो वैसे ही आराम से नहीं चलती। हम चलते हैं गाइस घर को, और शरात को अगर ट्रैक नाइट हुई तो आपको दिखाते हैं। निकलते हैं अपने घर को, अपनी मार्की में। इसमें बैठ के ना वाइब भी और आ जाती है। कंफर्ट की जो एक मज़ा है ना इसका, ये नेक्स्ट लेवल है, नो डाउट। तो जी बॉयज़, आज का व्लॉग कर रहे हैं हम यहाँ पे ही एंड, बिकॉज़ काफ़ी मैंने ऑलरेडी देखा, काफ़ी लंबा हो गया हुआ ऑलरेडी व्लॉग। और ट्रैक नाइट पे अब जा रहे हैं आगे, तो उसका हम व्लॉग अगले दिन पे अपलोड करेंगे। तो उसका व्लॉग आपको कल देखने को मिलेगा इंशाल्लाह। और क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी लंबा हो गया है, आज का व्लॉग अगर आपको पसंद आया हो और अगर इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो डू लाइक, शेयर, सब्सक्राइब। और मिलते हैं आपसे अभी ही एक और व्लॉग के साथ, जो कि अगले दिन आएगा। अल्लाह हाफ़िज़।